हम आप लोग को बताएंगे कि जैसे कि ग्लैमर एक्स में वाइजर में आवाज़ आता है, उसको कैसे सॉल्व करते हैं, किस कारण से आवाज़ आता है। आपका वाइजर हो गया, ठीक है। अब इसके कारण जैसे कि इसमें ऐसे करेंगे तो ये आवाज़ आ रहा है, देख रहे हैं, डब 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 की आवाज़ आ रहा है, ठीक है। ये किस कारण से आता है हम आपको बताते हैं। आप लोग को लगता होगा कि जो यहाँ है, एक मिनट, यहाँ है और यहाँ पे अगर कोई ऐसा चीज़ लगा दे जो इसको रोक के रखे, इधर भी कोई ऐसा चीज़ लगा दे जो इसको रोक के रखे, ठीक है। इसको कैसे सॉल्व करते हैं, इसके वजह से आवाज़ नहीं आता है, इसका दूसरा कारण है, दूसरे वजह से आवाज़ आता है। चलिए हम आपको दिखाते हैं कौन सा कारण है। जैसे कि आप यहाँ पे ध्यान से देखेंगे, यहाँ पे ये जो है, ये आपका जो कांच है जो हेडलाइट का, ठीक है, इसके ऊपर से आप थोड़ा ध्यान से देखिएगा तो ये ब्लैक कलर का है, ठीक है। जैसे हम यहाँ पे ऐसे क्लिक ऐसे करेंगे, ठीक है, तो आप लोग ध्यान से देखिए ना कि ये हिल रहा है, ये वाला जो लाइन है ये वाला हिल रहा है, ये वाला हिल रहा है। तो इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए आपके ठीक नीचे दिया होगा एक नट देता है, ठीक है, यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे दे रहा है नट ये वाला। और ये वाला नट का हम लोग इस्तेमाल कैसे करेंगे, देखिए इसको अगर हम लोग, ये जो हेडलाइट है इसको अगर हम लोग ऊपर करते हैं, ठीक है, ऊपर करते हैं तो ये क्या होगा, ये वाला जो ऊंचा वाला जो भाग है इसका, ये वाला ऊंचा वाला जो भाग, इसको हम लोग क्या करेंगे, इसके बराबर कर देंगे, ठीक है। इसके बराबर करेंगे तो क्या होगा कि ये जो उठेगा तो इसको ना थोड़ा सपोर्ट मिल जाएगा। सपोर्ट मिलने की वजह से ये जो आपको देख रहे हैं, देखिए उठ रहा है ना, हल्का हल्का, देखिए हल्का हल्का उठ रहा है, ठीक है। ये वाला उठता है ना कि ये वाला, क्योंकि ये वाला ऑलरेडी यहाँ से क्या होता है, ऑलरेडी यहाँ से इसको नट के द्वारा, यहाँ जो है नट इसके द्वारा टाइट होता है, ठीक है। इसके अंदर तो ध्यान से देखिएगा, इसके अंदर टाइट होता है, ठीक है, टाइट होता है। तो इसको क्या करते हैं, यहाँ से इसको ऊपर जब उठाएंगे तो ये सही हो जाएगा, ठीक है। इसकी वजह से आवाज़ आता है, ना कि बल्कि आप यहाँ पे कुछ लगा दीजिएगा यहाँ पे तो आपका आवाज़ कम हो जाएगा, क्योंकि ये इससे आवाज़ तो आ ही नहीं रही, आवाज़ तो आ रहा है यहाँ से, ठीक है, यहाँ से आवाज़ आ रहा है। जैसे इसको ऊपर करेंगे, देखिए वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लोग प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। थैंक यू।